मौसम तेजी के साथ बदल रहा है, कभी बारिश तो कभी गर्मी। इस बदलते मौसम में सबसे पहले हमें कोई बीमारी घेरती है, वो है खांसी जुकाम। और इसका सही समय पर इलाज ना किया जाए तो ये परेशानी हमें मुश्किल में डाल सकती है। नानी ने मौसमी खांसी से राहत पाने के लिए कुछ आसान घरेलू उपाय बताए हैं। तो आइए जानते हैं क्या है वो उपाय जो आपको खांसी से राहत दिलाएंगे। तुलसी के पत्ते, काली मिर्च और मुनक्का को पानी में उबाल लें। फिर इस काढ़े में शहद मिलाकर पीने से खांसी से राहत मिलेगी। मुलेठी, काली मिर्च और सौंठ के साथ अदरक को उबाल लें। इस काढ़े को ठंडा होने के बाद पीने से गले को राहत मिलेगी और खांसी से भी आराम मिलेगा। हल्दी, हींग को भी घी में भूनकर खाने से खांसी बंद हो जाती है। तो देखा आपने कितनी आसानी से आप मौसमी खांसी से राहत पा सकते हैं। नानी ने कहा था घर में मौजूद चीजों की मदद से बड़ी परेशानी से निजात मिल सकती है, लेकिन लोगों को इन चीजों के उपयोग की जानकारी नहीं होती है। लिहाजा नानी आपकी सेहत का ख्याल रखने के लिए रोजाना नई जानकारियाँ लेकर आती रहेंगी।